إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ محمد کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ کیا یہ انسان محض اس بات کے منتظر ہے کہ قیامت ان کے پاس آ جائے؟ اب تو اس کی نشانیاں ان کے پاس آ چکی ہیں، پس جب وہ آئے گی تو ان کا اس وقت نصیحت حاصل کرنا انہیں کوئی فائدہ نہیں دے گا. حضرات، آج کے خطبے میں میں کئی موضوعات لے کر آپ کے سامنے کھڑا ہوں. ہمارے سامنے عید الاضحیٰ کی شرعی مناسبت آنے والی ہے. عید الاضحیٰ کی مناسبت سے قربانی کی عبادت کے مسائل ہیں. پھر عید الاضحیٰ اور قربانی سے پہلے ایک بہت ہی فضیلت والا عشرہ، فضیلت والے ایام عشرہ ذلحج آنے والا ہے. ان سب سے متعلق کچھ باتیں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ کووڈ-19 کی دوسری لہر کے بعد مسجدیں جو بند ہوئی تھیں، گزشتہ 5 تاریخ سے مسجدیں کھل چکی ہیں، اور آج ہم سب پورے اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ اور راحت کے ساتھ جمعہ کی نماز الحمدللہ قائم کر رہے ہیں. مسجدیں جب بند ہوئیں تو یقیناً ہر مسلمان کو، ہر مومن کو، جس کے دل میں بھی ایمان کی چنگاری رہی ہوگی، مسجدوں کی عظمت کا احساس ضرور ہوا ہوگا اور ہونا چاہیے. مسجدوں کے بغیر زندگی میں کوئی مزہ نہیں، مسجدوں کی حاضری کے بغیر زندگی میں یقیناً سکون نہیں. ملکی سطح پر ہمارے لیے، آپ کے لیے مسجدوں کے دروازے بند ہوئے تو عالمی سطح پر عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے حرمین شریفین کی زیارت کے موقع ختم ہوئے. 2 سال سے عالم اسلام کا مسلمان عمرے کی عبادت کے لیے تڑپ رہا ہے، پر حالات اسے اس کی اجازت نہیں دے رہے ہیں. 2 سال سے عالم اسلام کا مسلمان فریضہ حج بیت اللہ کے لیے ترس رہا ہے، پر حالات اسے اجازت نہیں دے رہے ہیں. گویا احادیث میں جو قیامت کی نشانی کے طور پر یہ جو بتایا گیا ہے کہ قیامت کے قریب مدینہ ویران ہو جائے گا، خانہ کعبہ ویران ہو جائے گا، اور بالآخر خانہ کعبہ کو ایک حبشی النسل بادشاہ حکمران منہدم بھی کر دے گا، یہ سب تصویریں، یہ سب مناظر ہمارے تصورات میں آ جاتے ہیں جب ہم اپنی زندگی میں، اپنی آنکھوں کے سامنے جب دیکھتے ہیں کہ ہم حالات نہ عمرہ کرنے کی ہمیں اجازت دے رہے ہیں اور نہ ہی فریضہ حج بیت اللہ کے لیے. قرآن مجید ہم سب سے، آپ سب سے، ہمیں اور آپ کو جھنجھوڑتے ہوئے کہتا ہے فَهَلْ يَنْدُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا. قرآن کہتا ہے
इन इंसानों को आखिर किस बात का इंतजार है? कियामत की निशानियां तो आ चुकी, कियामत की निशानियां तो देख चुके, कियामत की निशानियां तो देख रहे हैं। अब क्या संभलने के लिए, सुधरने के लिए ये इस बात के मुंतजर हैं कि कियामत ही आ जाए? कुरान ने कहा फअन्ना लहुम इज़ा जाअतहुम ज़िक्राहुम, लेकिन ऐ इंसानों सुन लो कि कियामत की घड़ी आने के बाद, सूरह इसराफील की आवाज को सुनने के बाद अगर तुम नसीहत हासिल करोगे और उस वक्त सुधरोगे, तौबा करना चाहोगे, ये सब चीजें तुम्हें कोई फायदा देने वाली नहीं है। हां, कियामत की निशानियों को देखकर समझ जाओ, कियामत की निशानियों को देखकर सुधर जाओ, कियामत की निशानियों को देखकर तौबा कर लो, कियामत की निशानियों को देखकर अल्लाह की जानिब रुजू हो जाओ, कियामत की निशानियों को देखकर अपने अंदर जो कमियां हैं उनकी इसलाह कर लो। ये चीजें अल्लाह के पास तुम्हें फायदा देंगी। और कियामत की निशानियों के दिखाए जाने का मकसद यही होता है कि गाफिल इंसान मुतनब्बे हो जाए। लिहाजा जिसके दिल में भी ईमान की चिंगारी है, जिसका जमीर जिंदा है, जिसका दिल जिंदा है, जिसके दिल में जिंदगी है, हालात से उसे यकीनन सबक लेना चाहिए। वही रफ्तार बेढंगी जो पहले थी सो अब भी है। इन सब निशानियों को देखने के बावजूद अगर हमारी और आपकी जिंदगी में कोई चेंजेस नहीं, कोई तब्दीली नहीं, और जो बिगाड़ है वो बिगाड़ है ही और मजीद बिगड़ते जा रहे हैं, तो फिर ये इस बात की अलामत है कि हमारा जमीर मुर्दा है, हमारा दिल मुर्दा है। और ऐसे लोग जमीन पर चलते फिरते मुर्दे हैं। इसलिए कुरान मजीद काफिर को मैयत से ताबीर करता है कि जो काफिर है, जो मुशरिक है, वो इस जमीन पर चलता फिरता मुर्दा है। वो अव मन कान मैतन फअहयैनाह, के कुरान सुनता है, निशानियां देखता है, न सुनने का कोई असर उसकी जिंदगी में, न निशानियों को देखने का असर कोई जिंदगी में। जो शख्स देखने और सुनने के बावजूद अपने अंदर कोई तब्दीली नहीं लाता, कुरान कहता है कि वो चलता फिरता मुर्दा है, उसे जिंदा ना कहो। लिहाजा ऐसी मुर्दनी का सबूत नहीं देना है, जिंदगी का सबूत देना है कि हमारा जमीर जिंदा है, हमारा दिल जिंदा है। और इस सबूत देने का तरीका यह है कि हम सब सच्चे दिल से, सिद्क दिल से अल्लाह की जानिब से रुजू हों। हजरात, कोविड-19 की दूसरी लहर ने बड़ी तबाही मचाई। अमवात और वफयात का एक लामुतनाही सिलसिला हमने देखा। लोगों का सबका तासुर यह था कि व्हाट्सएप चेक करते हुए डर लगता था कि पता नहीं आज किसकी वफात की खबर होगी। फोन बजता था तो कॉल रिसीव करते हुए डर लगता था कि पता नहीं किसकी खबर सुनने को मिलेगी। सब लोगों का यही तासुर, अमवात और वफयात का एक लामुतनाही सिलसिला चल पड़ा। नतीजे में बेशुमार खानदान, बेशुमार घराने ऐसे हैं जिन्होंने अपने आइज़ा खोए, अपने अकारीब खोए, अपने रिश्तेदार खोए। और आज सूरत हाल ये है, कोई खानदान ऐसा नहीं, कोई घर ऐसा नहीं कि जिसने अपने दूर और नजदीक के रिश्तेदारों में किसी को खोया ना हो। हर शख्स हम में से गौर करे, मैं, आप, हर कोई हमारे दूर और नजदीक के रिश्तेदारों में, अपने दोस्त अहबाब में, अड़ोस पड़ोस में, जानने पहचानने वालों में कौन है जो कह सके कि नहीं, सब साली में किसी की वफात नहीं हुई। सदमा हर घर को लाहिक हुआ, दुख हर खानदान को पहुंचा। तो खानदान सदमे में है, घरों में रंज है, घरों में दुख का माहौल है। ऐसे में कुछ बातें इन घरानों से मुखातब होकर जो सदमे से दो चार हुए, कोविड-19 की वबा ने जिनके अजीजों को छीना, जिनके रिश्तेदारों को अजल ने, मौत ने अपना लुकमा बनाया, इनसे मुखातब होकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मौके से किसी भी घर में जब वफात होती थी, प्यारे नबी उन्हें तसल्ली देते हुए आपने कलिमात सिखा। और ये कहना चाहिए, इन्ना लिल्लाहि मा अखज़ वलहु मा अता वकुल्लु शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा फलतस्बिर वलतहतसिब। कहा कि इन्ना लिल्लाहि मा अखज़, अल्लाह की अमानत थी जो अल्लाह ने वापस ले ली। वलहू मा आता, वो जो देता है तो लेने का भी हक रखता है। वकुल्लु शैइन इंदहू बिअजलिन मुसम्मा, और हर शख्स का एक वक्त मुकर्रर, हर चीज का एक वक्त उसके पास तय है।
فَلْتَصْبِرْ وَلْتَحْتَسِبْ ہمارے لیے آپ کے لیے سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں اللہ کے فیصلے سے راضی ہوتے ہوئے ہم صبر کریں اور اس صبر میں اجر و ثواب کی نیت رکھیں حضرات یہ کائنات اللہ تعالیٰ کی مملکت ہے یہاں میری مرضی نہیں چلے گی آپ کی مرضی نہیں چلے گی یہاں میں جو چاہتا ہوں وہ نہیں ہوگا آپ جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوگا یہ کائنات اللہ کی مملکت ہے یہاں اللہ کی مرضی چلے گی اسی کا حکم چلے گا اسی کے فیصلے نافذ ہوں گے اسی کی مشیت نافذ ہوگی اور ہم سب بندے ہونے کے اعتبار سے اس کے فیصلوں کو ماننے کے ہم تابع ہیں اور ذمہ دار ہیں ہماری بندگی کا مظہر ہے اللہ کا فیصلہ چاہے وہ ہمارے دل کو خوش کرنے والا ہو ہمارے دل کو دکھ دینے والا ہو اس سے رضا مندی کا اظہار کرنا روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ کہنا پروردگارہ تیرا فیصلہ ہمیں منظور ہے رنجیدہ دل کے ساتھ کہنا پروردگارہ تیرا فیصلہ ہمیں منظور ہے یہ ایمان کی بہت بڑی علامت ہے پیارے نبی کے لخت جگر پیارے نبی کے لاڈیلے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ ڈیڑھ سال کے لڑکے پیارے نبی کے ڈیڑھ سال کا بچہ پیارے نبی کا صلوات اللہ السلام علیہ حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ انتقال کر گئے پیارے نبی کو بہت دکھ ہوا بہت دکھی ہوئے آپ بہت غمزدہ ہوئے آپ حضرت ابراہیم کی لاش ہے پیارے نبی نے اپنے اس لخت جگر کی لاش کو دیکھ کر مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا اِنَّ الْعَيْنَ لَتَدْمَعَ وَإِنَّ الْقَلْبَ لَيَحْزُنْ وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يُرْزِي رَبَّنَا وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ لَمَحْزُونُونَ يَا إِبْرَاهِيمُ آپ نے کہا آنکھ آنسو بہا رہی ہے دل بہت رنجیدہ ہے تمہاری جدائی سے ابراہیم میں بہت صدمے میں ہوں لیکن اس زبان سے ہم کوئی ایسی بات نہیں نکالیں گے جو ہمارے رب کو ناراض کرے تو لہٰذا سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جن گھروں کو جن خاندانوں کو یہ صدمہ لاحق ہوا ہے جنہوں نے اپنے عزہ و اقارب کھوئے ہیں انہیں اللہ کے فیصلے سے راضی رہتے ہوئے شرح صدر کے ساتھ کہنا ہے کہ رضینا بقضاء اللہ رضینا بقضاء اللہ اللہ پروردگار عالم تو نے ہمارے والدین کو لیا تو نے ہمارے بھائی کو لیا تو نے ہماری بہن کو لیا تو نے ہماری اولاد کو لیا تیرا فیصلہ منظور ہے تیرے بندے ہیں ہم تیرا فیصلہ ہمیں منظور ہے اور دوسری بات کووڈ-19 سے جو وفات ہوتی ہے موت ہوتی ہے ایک اہل علم کے درمیان ایک نیا مسئلہ ہے لیکن آپ کو میں بتا دوں علماء کی ایک بڑی تعداد نے کووڈ-19 کی موت کو شہادت کی موت سے تعبیر فرمایا ہے کہا کہ شہادت کی موت ہے جس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طاعون اور پلیگ کے مرض میں وفات پانے والے کو شہید قرار دیا ہے اہل علم کا ایک بڑا طبقہ موجودہ دور میں انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ کووڈ کی موت ایک طرح سے شہادت کی موت ہے یہ بھی ایک طرح کا طاعون ہے جن میں مفتی سعودی عرب شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ آل الشیخ اور دوسرے بہت سارے اہل علم ہیں جنہوں نے کووڈ کی موت کو شہادت کی موت کے برابر قرار دیا ہے یہ گویا ایک طرح اطمینان کا بہت بڑے اطمینان کا باعث ہے یہ بات کہ مرنے والا اگر صحیح عقیدے پہ مرا ہے ایمان پہ اس کی وفات ہوئی ہے تو پھر یہ کووڈ کی موت اس کے حق میں شہادت ہوگی انشاءاللہ اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے سورہ آل عمران کے اندر وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَا اللہ چاہتا ہے کہ تم میں سے کچھ لوگوں کو شہادت کے رتبے سے سرفراز کرے تم میں سے کچھ لوگوں کو شہادت کا اعزاز دے شہادت کی اعزاز سے نوازے وہ اپنے کچھ بندوں کو اپنی کچھ بندیوں کو جنہیں وہ چاہتا ہے شہادت کی اس اعزاز سے سرفراز کرتا ہے دیکھو اس طرح کی وبائیں جب آتی ہیں وہ مومن و کافر میں فرق نہیں کرتی گنہگار اور فرما بردار میں فرق نہیں کرتی فاسق اور متقی میں فرق نہیں کرتی وباؤں میں برے بھی جاتے ہیں اچھے بھی جاتے ہیں کافر بھی مرتے ہیں مومن بھی مرتے ہیں وباؤں کی زد پہ آنا یہ اس بات کی دلیل نہیں کہ یہ کوئی مجرم تھا یہ کوئی گنہگار تھا بالکل نہیں اللہ اپنے بہت سارے پیارے پیارے بندوں کو بھی ایسی آزمائشوں سے گزارتا ہے طاعون اموات آدھے خلافت راشدہ میں جب پلیک کا مرض پھیلا تھا
हजरत उमर के जमाने में अमवास में प्लेग का मर्ज जब आम हुआ था, आपको मालूम होना चाहिए तकरीबन सहाबा और ताबईन जो उस वबा के जद पे आके सरजमीन शाम में वफात पाए थे, शहादत पाई थी, उनकी तादाद 25,000 है। 25,000 की तादाद में सहाबा ताबईन ने प्लेग में वफात पाई थी। और इन वफात पाने वालों में एक जलील कदर सहाबी अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह अन्हु भी थे। अबू उबैदा जिन्हें अमीन हाज़िहिल उम्मा होने का लकब प्यारे नबी ने नवाजा था और जो अशरे मुबशरा में से एक थे, वो 10 जलील कदर सहाबा, वो 10 जलील कदर सहाबा जिन्हें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दुनिया में जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी। अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, व सअद फिल जन्ना, व अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्ना, व तलहा फिल जन्ना। उसमें आपने फरमाया था अबू उबैदा फिल जन्ना। लिसान नबूवत ने जिन 10 खास सहाबा के नाम लेकर उनके जन्नती होने की खुशखबरी और बशारत सुनाई, ताऊ ने अमवास में, अमवास नामी शहर में जो प्लेग की वबा आम हुई उसकी जद पे आकर शहीद होने वालों में हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह अन्हु जैसे जलील कदर सहाबी भी थे। तो लिहाजा ये एक बहुत बड़ी तस्कीन और सुकून का बाइस है ये बात उन लोगों के लिए, उन घरानों के लिए, उन फैमिलियों के लिए जिन्होंने अपने आइज्जा व अकारिब और मुतालिकीन में से किसी को खोया है। और देखिए आप परेशान सही, अपने किसी अजीज की वफात से आप दुखी सही, गमजदा सही, लेकिन सुकून फराहम करने वाली एक बात यह भी है, आप देखो आपको परेशानी लाहिक भी सही, आप परेशान सही, लेकिन देखो कि आपके अतराफ व अकनाफ में, आपके इर्द गिर्द कितने ऐसे हैं जो आपसे ज्यादा परेशान हैं। मुसीबत आपकी फैमिली को लाहिक हुई सही, आपके घराने को लाहिक हुई सही, लेकिन देखो कि मुसीबत आपको छोटी शक्ल में लाहिक हुई है, आपके अतराफ आप जैसे कितने भाई हैं जिन्हें उससे बड़ी शक्ल में मुसीबत आई है जिस शक्ल में कि आपको आई है। आपने अपना सिर्फ वालिद खोया होगा, आपने अपनी सिर्फ मां खोई होगी, या आपने अपना कोई भाई खोया होगा, या आपने अपनी औलाद में से किसी एक औलाद को खोया होगा। क्या आप नहीं देखते इसी जमीन पर, इसी शहर में हमारे अतराफ कितने खानदान ऐसे हैं, इतने लोग वफात पाए कि खानदान का नक्शा बदल गया है। कितने घराने ऐसे हैं कि घर का घर फना हो गया, फैमिली की फैमिली इज्जत पे आके खत्म हो गई। और बहुत बड़ा दुख देने वाला मंजर यह है कि इस वबा के दौरान कितने मासूम बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र 3 साल, 4 साल, 8 साल, 7 साल, उन्होंने इस वबा में अपने दोनों मां बाप खो दिए। अगर आप परेशान हैं तो आपको तसल्ली फराहम करने वाला एक पहलू है कि देखो परेशानी आपके पास छोटी शक्ल में आई है। आपके वालिद का इंतकाल हुआ, वो कोविड में 80 साल की उम्र के थे। जरा देखो उन बच्चों को जिनके वालिद का 30 साल की उम्र में इंतकाल हुआ है। तो हजरात जब हम परेशान होते हैं तो इस जमीन पर देखो कि हमसे ज्यादा परेशान बंदे भी मौजूद हैं। और ये चीज हमें अल्लाह तबारक व ताला का शुक्रगुजार बनाएगी, मुसीबत में रहकर भी, मुसीबत को झेलते हुए भी, मुसीबत को बर्दाश्त करते हुए भी हम अल्लाह तबारक व ताला के शुक्रगुजार बंदे बन सकते हैं। और नाशुक्री दूर दूर से नाशुक्री हमारे करीब भी नहीं आ पाएगी। और हजरात देखिए एक चीज, अल्लाह तबारक व ताला का कानून, अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों की तरबियत मुख्तलिफ तरीकों से करता है। ये जो चीज है ना, ये भी मेरी और आपकी, हमारी और आपकी तरबियत करने का अंदाज है अल्लाह ताला। मौत का डर हर एक के दिल में होता है, कब्र के तसव्वुर से हर एक कांपता है, आखिरत का तसव्वुर हर एक को बेचैन कर देता है। लेकिन एक चीज नफ्सियात याद रखो, जब किसी शोहर की प्यारी बीवी का इंतकाल हुआ, या किसी बीवी के प्यारे शोहर का इंतकाल हुआ, या किसी मां बाप की प्यारी औलाद का इंतकाल हुआ, या किसी औलाद के प्यारे वालिदैन का इंतकाल हुआ और वो जाके कब्र की मिट्टी में सो गए, तो इस वफात ने, अपने अजीज की इस वफात ने, अपने रिश्तेदारों के इस हादसे ने मौत के कड़वे घूंट को मेरे और आपके हक में मीठा बना डाला। जो जो औलाद
आज तक मौत के नाम से कामती थी, वालिदैन जैसे ही रुखसत हुए आज वह औलाद चाहती है कि मैं भी जल्द अज जल्द इस दुनिया से जाके अपने अब्बू अम्मी से मिल लूं। मैं अल्लाह अकबर। रब्बुल आलमीन दुनिया से ला ताल्लुक करने के लिए, दुनिया की मोहब्बत हमारे दिलों में कम करने के लिए, आखिरत की मोहब्बत और मौत की चाहत हमारे दिलों में डालने के लिए कभी इस अंदाज से भी हमारी तरबियत करता है, हमारे आइज़ा हमारे अकारिब हमारे चहीतों को अपने पास बुला लेता है, और जब हमारे चहीते उसके पास चले जाते हैं हमारी तवज्जो भी उसकी तरफ हो जाती है, हम भी उसके होना चाहते हैं, हम भी उसके पास जाना चाहते हैं। तो मौत का कड़वा घोंट इस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत मीठा बना देता है अपने अजीजों और अकारीब को हमसे लेकर और हमसे छीन कर। हजरत फातिमा रजी अल्लाह वाना जब प्यारे नबी उन्होंने ये बताया कि बेटा मैं दुनिया से जाने वाला हूं, दुनिया से जाने वाला हूं, बहुत सदमे में आ गई, रोने लगी। लेकिन उन्हीं फातिमा को जब प्यारे नबी ने यह बताया कि बेटा रोना मत, मेरे बाद मेरी फैमिली में मुझसे सबसे पहले आकर मिलने वाली तुम हो, खुश हो गई हजरत फातिमा, खुश हो गई। जरा आप मौत के हादिसे को इस नजरिए से देखो, अपने किसी भी अजीज अपने किसी भी रिश्तेदार को खोने के बाद, खासकर अपने वालिदैन अपने बड़े अपने बुजुर्ग अपने चहीते अपने लाडिले जो होते हैं उनको खोने के बाद, जरा आप इस नुक्ते नजर से देखिए, वल्ला मौत का कड़वा घोंट आपके हक में मीठा हो जाएगा। इसीलिए शरीयत ने हमें क्या सिखाया है, जब हम कब्रस्तान जाते हैं, कब्रस्तान जाते हुए जो मसनून दुआ हमें और आपको सिखाई गई, क्या दुआ पढ़ने के लिए कहा गया, अस्सलामु अला अहलि दियारि मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन انتم سلفنا ونحن بالاسف وانا ان شاء الله بكم للاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه। आप सलामती की दुआ देते हैं और कहते हैं انتم سلفنا ونحن بالاسف, आप हमसे पहले यहां आ गए हम आपके पीछे आने वाले हैं। अल्लाह अकबर। आप हमसे पहले आके यहां सोए हुए हैं हम आपके पीछे आने वाले हैं। वह इन्ना इंशा अल्लाह बिकुम ललाहिकून, और इंशा अल्लाह हम बहुत जल्द तुमसे आकर मिलने वाले हैं। और फिर आप अपने लिए भी उनके लिए भी दुआ देते हुए कहते हैं नसअलुल्लाह लना वलकुम अलआफिया, हमारे लिए भी और आपके लिए भी हम अल्लाह से आफियत मांगते हैं कि अल्लाह आपको भी वहां आफियत से रखे, आप सबको भी, और जब हम यहां पहुंच जाएंगे अल्लाह हमको भी आफियत से रखे। अल्लाह अकबर। हजरात देखिए एक मसला यह भी, एक बात हालात के तनाजुर में, कि कोविड-19 की वबा की वजह से जो लॉकडाउन नाफिज हुआ, इस लॉकडाउन ने खिदमत का जज्बा रखने वालों के लिए खिदमत के बेशुमार मौके फराहम किए हुए हैं। क्यों? इसलिए कि इंसान को मजबूर बना डाला है, इंसान लाचार हैं, इंसान मजबूर हैं। वो नौजवान जिनकी कमाई पर, जिनके माहाना मुशाहरे पर घर की मईशत का दारोमदार इन्हिसार था, वो कमाकर लाएंगे तो चूल्हे पे हांडी चढ़ेगी, ऐसे हजारों लाखों नौजवान बेरोजगार हो चुके हैं। घरों की इज्जत नफ्स का सवाल है, वो किसी से पूछ नहीं सकते, मांग नहीं सकते, दस्ते सवाल दराज नहीं कर सकते हैं, इंसान बहुत मजबूर है। ऐसे में जो जज्बे खिदमत रखने वाले लोग हैं, बहुत जरूरत है कि वो आगे बढ़कर आए, आगे बढ़कर आए। कितनी फैमिलियां हैं जो बेसहारा हैं, कितनी औरतें हैं जिन्होंने गुज़िश्ता एक साल में बेवगी का जख्म सहा है, बेवा हो गई हैं, कितने बच्चे हैं जो गुज़िश्ता एक सालों में यतीमी का दुख दर्द उन्होंने जो है सहा है, और मां बाप का साया उनके सर से उठकर वो यतीम हो चुके हैं। कितने किरायादार हैं, वो अपने मकान का किराया बन नहीं सकते, अपनी दुकान का किराया बन नहीं सकते, वक्त पे खाने के लिए उन्हें मयसर नहीं, वो किराया कहां से बनेंगे। जो जज्बे खिदमत रखने वाले लोग हैं, हालात उन्हें खिदमत की दावत दे रहे हैं, अफोदर गुजर से काम लो, जो मालिक मकान है जो मालिक दुकान है वो अल्लाह का शुक्र अदा करें। आप ये घर के मालिक हैं, आप भी अपने खास घर में हो और दूसरे को किराए पे देने की सकत अल्लाह ने आपको दी है, लिहाजा माफ करो। अगर देखो कि तुम्हारा किरायादार किराया अदा करने की सकत नहीं रखता है, माफ करो।
पूरा नहीं तो आधा किराया माफ करो, आधा नहीं तो कुछ किराया माफ करो, यानी कम से कम इतना तो करो उन्हें सहूलत आने तक जरा मोहलत तो दो। ये कहना कि तुम कुछ भी हो जाओ मेरा किराया मेरे वक्त पे मिल जाना चाहिए, ये मोमिनाना जुमला नहीं, ये मोमिनाना बात नहीं, ये मोमिनाना किरदार नहीं। हालात को सामने रखकर अफ़ो दरगुजर का मामला करो, नरमी का मामला करो। मैं प्यारे नबी की वो हदीस याद दिलाना चाहूंगा, प्यारे नबी फरमाते हैं वल्लाहु फी औनि अल-अब्द मा काना अल-अब्द फी औनि अखी, बंदा जब तक बंदे की मदद करता है अल्लाह की मदद उस बंदे के शामिल हाल रहती है। आप उसके बंदों की मदद करो आपके मुश्किल वक्त में अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी। मन यस्सर अला मुअसिरिन यस्सर अल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, जो शख्स किसी भी तंगदस्त मुसलमान को आसानी फराहम करे, टाइम दे, मोहलत दे या आधा माफ करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स को दुनिया और आखिरत में उसकी मुश्किलात को आसान करेगा। आप चाहते हैं, मैं चाहता हूं कि दुनिया और आखिरत की हमारी मुश्किलें आसान हो, अल्लाह के बंदों के लिए हम आसानियां फराहम करें। रब्बुल आलमीन की नवाजिशें, रब्बुल आलमीन की रहमतें दुनिया में भी और आखिरत में हमारे शामिल हाल होंगी। और खासकर वो लोग जिन्हें अल्लाह ने माल से नवाजा है, दौलत से नवाजा है, उनसे खास गुजारिश कि अपना दिल खोलो, अपनी जेब खोलो, अपनी बंद मुट्ठियां खोलो और इस मुश्किल घड़ी में अल्लाह के बंदों पे खर्च करो। ये बड़ा मुश्किल वक्त है, ये बड़ी मुश्किल घड़ी है, ये इस घड़ी ने इंसानों को बहुत मजबूर से मजबूर तर बना डाला है। अपने अपने खजाने खोलो, अल्लाह के बंदों पे खर्च करो। इब्न आदम अनफिक उनफिक अलैक, ऐ इब्न आदम तू मेरे बंदों पे खर्च कर, मैं तुझ पे खर्च करूंगा, ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। और खास कर मैं कहना चाहूंगा, इस वक्त मस्जिदें बहुत परेशान हैं, मस्जिद का इंतजामिया बहुत परेशान है, मस्जिद के खादिमों को तनख्वाह देने की सकत नहीं है। ये किसी एक दो मस्जिद की बात नहीं, सारी मसाजिद की बात है। मदरसे परेशान हैं, दर्जगाहें परेशान हैं, मदारिस अपने असाज़िया को तनख्वाह देने के लिए परेशान हैं। ऐसे में उम्मत के जो अहले खैर हैं, मोहसिनीन हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि हमारी जो इबादत गाहें मस्जिदों की शक्ल में हैं और हमारे जो तालीमी इदारे मदरसों की शक्ल में हैं, उन पर दिल खोल कर खर्च करो। दौलत अगर यहां नहीं तो फिर कहां खर्च होगी? हमारे तालीमी इदारों की हिफाजत हर शख्स की जिम्मेदारी है। मदरसे का जो मैनेजमेंट है सिर्फ उसकी जिम्मेदारी नहीं, तालीमी इदारे को अपना इदारा समझना और उनको उनकी मदद करना यह हर शख्स की जिम्मेदारी। खासकर मैं उन इदारों की बात करता हूं जो कमर्शियल बेस पे नहीं चलते, खिदमत के जज्बे से जो इदारे चलते हैं, उन इदारों का दस्तो बाजू बनना और उन इदारों का दिल खोल कर उन इदारों की मदद करना हर साहिब खैर और हर साहिब हैसियत का फर्ज है, वाजिब है और जिम्मेदारी है। अपने लिए नहीं, उम्मत के लिए जीना है। मैं मेरी फैमिली के लिए जीऊंगा तो बस मेरी दुनिया मेरे घर की हद तक रहेगी। इस जमीन पर अल्लाह की जितनी मस्जिदें हैं, इस मुल्क में जितने मदरसे हैं जहां काल अल्लाह काल रसूल की तालीम दी जाती है, जहां सुबह शाम तौहीद और किताब और सुन्नत के तराने गाए जाते हैं, उन इदारों को अपना इदारा समझकर उनके साथ खड़ा होना, उनका ताउन करना, उनकी मदद करना हर मुसलमान मर्द और औरत की जिम्मेदारी है। और याद रखिए, आज अगर अल्लाह ने मुझे दौलत दी है, मैं इस मुश्किल घड़ी में खर्च ना करूं तो फिर ये हदीस आप सुन लीजिए। प्यारे नबी फरमाते हैं इन्ना लिल्लाही अक्वामन इख्तसहुम बिन्नियम लिमनाफिल इबाद, अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं अल्लाह उन्हें नेमत देता है, नेमत से नवाजता है, क्यों? अपने बंदों की भलाई के लिए। युकिर्रुहा फीहिम मा बदलूहा, जब तक ये साहिब नेमत अपनी इस नेमत को, अपने इस माल को, अपनी इस दौलत को उसके बंदों पे खर्च करता रहेगा, अल्लाह उस नेमत की हिफाजत करेगा। फैदा मनाऊहा हव्वलहा इला गैरिहिम, ये साहिब नेमत, ये साहिब माल, ये साहिब दौलत जब उसके बंदों पे खर्च करना बंद कर देगा, अल्लाह भी इस नेमत को उससे छीन लेगा। तो खर्च करने से माल नहीं कम होगा, खर्च करने में आपकी नेमत की हिफाजत है। इस सबक को कभी फरामोश ना करो। हजरात, ये पहली बात थी जो हालात के
تناظر میں میں نے کہی اور دوسری بات ہم سب ایک دن کا بس فاصلہ ایک دن کا وقفہ ہے ماہ ذلحج میں داخل ہونے والے ہیں ماہ ذلحج کا جو پہلا عشرہ ہے پہلے دس دن ہیں بڑی فضیلت والے دس دن ہیں بڑی فضیلت والا عشرہ ہے قرآن مجید میں رب العالمین نے اس عشرے کی قسم کھائی ہے اور پیارے نبی نے اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے پہ ابھارا ہے دیکھیے عید الفطر رمضان کے فضیلت والے مہینے کے بعد آتی ہے تو عید الاضحیٰ ذی الحج کے پہلے عشرے کے بعد آتی ہے جو فضیلت والا عشرہ ہے عید الفطر فضیلت والے مہینے کے بعد عید الاضحیٰ فضیلت والے عشرے کے بعد اس عشرے میں خوب اللہ کی عبادت کرنی چاہیے احادیث کی کتاب و سنت میں ان دس دنوں کی جو فضیلت بتائی گئی ہے اللہ اکبر بہت بڑی بات ہونا تو یہ چاہیے کہ جیسے رمضان کی آمد پر ہم خوشی محسوس کرتے ہیں عشرِ ذلحج کی آمد پر بھی وہ خوشی ہمارے دل میں محسوس ہونی چاہیے کیونکہ اتنی فضیلت ہے اس عشرے کی وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے جن زمانوں کو جن ایام کو اللہ نے محترم قرار دیا ہے ان کی تعظیم جو کرے وہی متقی ہے اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل میں واقعی تقویٰ ہے اور اس کا دل تقویٰ سے معمور ہے لہٰذا ان دس دنوں کی قدر کریں کثرت سے عبادت کریں کثرت سے روزہ رکھیں نفل روزے نفل نمازیں صدقہ و خیرات اور خاص طور پر اس عشرے کا جو عمل ہے وہ ہے ذکر الہی اللہ کا کثرت سے ذکر کرنا چلتے پھرتے بازاروں میں گھر کے اندر اٹھتے بیٹھتے کثرت سے ذکر کرتے رہیے اور حضرات قربانی کی عبادت ابھی سے ہم سب قربانی کے سلسلے میں فکر مند ہوں سلف کی سنت تھی وہ ایسا نہیں کہ قربانی کے دن لا کے قربانی کرتے تھے وہ قربانی کے جانور کو پہلے سے لا لیتے تھے سب فرماتے ہیں سلف کنا نسمن الاضحیۃ ہمارا معمول تھا ہم وقت سے پہلے قربانی کا جانور خرید کے لاتے تھے صحت مند جانور بے عیب جانور اور لانے کے بعد اسے کھلا پلا کے خوب موٹا تازہ کرتے تھے کہ اللہ کے راستے میں ذبح ہونے والا جانور ہے تو لہٰذا یہ اہتمام بھی کریں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی حکم ہے یہ بھی تعلیم ہے ان لوگوں کے لیے جو قربانی کرنے والے ہیں جو قربانی کا ارادہ رکھنے ہیں کہ ذلحج کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے جو بال نکالنے ہیں ناخن نکالنے ہیں نکال لیں ذلحج کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوگا جو قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں انہیں بال نکالنے کی اجازت نہیں کب تک جب تک کہ جو ہے عید نہ ہو جائے ان سب تعلیمات کا لحاظ رکھیں دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائیں آنے والے اس مبارک عشرے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان مشکل ایام میں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دوسرے سارے مسلمان بھائی بہنوں کی مدد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے ان کے معاون بننے کی سعادت نصیب فرمائے اللہم آمین بارک اللہ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم